मैं अलामकुम ग साहबिर और आज अपने होम किचन में हूँ मेरी तरफ़ आज जो हैं वो कुछ गेस्ट्स हैं तो मैं जो हूँ वो चिकन राइस रेडी कर रही हूँ आप उसको पुलाव कह सकते हैं और तयोंखर बिरयानी तो नहीं है लेकिन इसमें हम मतलब इसको बहुत इजी वे से तैयार कर सकते हैं पुलाव टाइप ही ये होती है तो ये इन अभी जैसे जैसे रेडी होती जाएगी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मैंने सोचा इसकी एक वीडियो बनाकर ये भी अपने चैनल पे चढ़ा देती हूँ तो उम्मीद है कि आप लोग इसको भी पसंद करेंगे इसके लिए सबसे पहले मैंने एक से दो ऑनियंस जो से हैं उनको काट कर ऑयल के अंदर मैं इसको ब्राउन कर लूँगी या तड़का लगाने के लिए मैं इसको रेडी कर लूँ ठीक है जी और दूसरी तरफ देखिए मैंने चावल जो हैं वो अपने भिगोए हुए हैं और ये तकरीबन जो है वो आधा पौना घंटा भीग चुके हैं अब जब तक हम बाकी तैयारी करेंगे ये देखिए ये हमारा चिकन है इसको हमने अच्छे तरीके से धो लिया है अब हम इसको जो है ना जब हमारा प्याज तकरीबन इतना गोल्डन ब्राउन जो है वो हो चुका है ये आप लोगों की अपनी मर्जी होती है कि आप इसको चाहे तो कुछ लोग ज़्यादा डार्क तड़का जो है वो पसंद करते हैं के घर वाले नहीं करते तो मैं बस इसको इतना सही रखूँगी चावलों वाला और तो कुछ इससे भी लाइफ पसंद करते हैं ठीक है थीके? तो हम इसके अंदर जो है ये गोश्त अपना इसके अंदर हम लोगों ने छोड़ते थी ये मैंने अच्छी तरीके से भून लिया है ज़बरदस्त सा इसका मसाला रेडी हो गया टेस्ट भी बहुत मज़े का है अब हमने इसके अंदर अपने चावलों के लिहाज से जो है वो पानी ऐड कर देना मेरे तो है मेरे तकरीबन साढ़े चार पाँच गिलास चावल हैं तो इतना ही मैंने इसके अंदर पानी ऐड करना है ठीक है ये देखिए जी अब हमने अपने चावल इसके अंदर सारे ऐड कर दिए हैं बस अब हम इसको दम आने का वेट करेंगे अब इसको दम पे लगा देंगे हल्का सा आपने चम्मच हलाना है कि चावल जो हैं वो आपके टूटे नहीं देखिए गाइस ये मेरी बिरयानी और पुलाव इसको आप जो मर्जी नाम दे लें तैयार हो चुकी है इसको मैंने बहुत सिंपल तरीके से जो है रेडी किया और देखें चावल कितने खड़े खड़े हैं ज़रा भी नहीं टूटे हैं तो इसको तकरीबन मैंने जो है वो पंद्रह से बीस मिनट के लिए दम दिया था ठीक है जी सो so ये रेडी है और हम आपको खा के बताएंगे कि ये कैसी बनी है ठीक है जी और दूसरी तरफ देखिए यहाँ पे मैं फ़िश फ्राई कर रही हूँ जैसा कि मैंने आपको बताया था आज कुछ गेस्ट्स वगैरह भी आए हुए हैं तो खैर इसके मसाले की वीडियो तो मैं आप लोगों को नहीं शेयर कर सकी बनाने से पहले की लेकिन अभी बता रही हूँ कि इसको मैंने मसाला लगा के रखा हुआ था तकरीबन कल सुबह का और अब तकरीबन पूरी एक और रात और एक पूरा दिन गुजर गया अब मैं इसको फ्राई कर रही हूँ और ये भी बहुत ही टेस्टी बनी है ये मैं इस तरफ इसको फ्राई कर रही हूँ और ये मेरी बिरयानी रेडी है होप सो के आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी और इसको आगे भी शेयर करें ठीक है जी थैंक यू फॉर वॉचिंग